Nojoto, an interest-based network. An app to share your interest and showcase your talent. Like writing and poetry, art and craft, photography, music and dance, and more. Download the Nojoto app or log on to www.nojoto.com. पहली लाइन ये आप ही लोगों के लिए कि आज कुछ चेहरे अनजाने हैं, कुछ पहचाने हैं, कुछ चेहरे अनजाने हैं, कुछ पहचाने हैं, यूं ही मुलाकात बढ़ेगी तो रिश्ता बढ़ेगा, एक दिन सब अपने बन जाने हैं। अपने बारे में बस इतना कहूँगी कि मेरे उनका जिक्र मैं सरेआम नहीं करती, और मैं अनएम्प्लॉयड इंजीनियर हूँ यार, लिखने के सिवा कोई काम नहीं करती। मेरी इस कविता का शीर्षक है तुम थे। तो सुनो, उन दिनों मैं 16-17 साल की थी मैं उन दिनों मैं 16-17 साल की थी मैं और रातों को जगने की ये मेरी आदत नई थी। तुम्हें तभी तो नोटिस करना शुरू किया था मैंने, और तुम्हारे साथ होने पर मुझे जो मिलती थी वो राहत नई थी। पता ही नहीं चला कि ये मुलाकात कब आदत बन गई, और आदत कब ज़रूरत, और ज़रूरत कब चाहत। शायद लड़कपन की वो मेरी पहली सी मोहब्बत नई थी। उस समय इस जुनून, इस फितूर, उस सुकून का एहसास तो पहले कभी हुआ ही नहीं था, क्योंकि तुम थे मेरे पास ऐसे जैसे कोई नहीं था। याद है मुझे, जब मैं थक हार कर घर आया करती थी और तेरा चेहरा देखकर फिर से खिल जाया करती थी। गेहुआ सा तेरा वो रंग न जाने कैसा जादू करता था यार, यू हैव नो आइडिया। मैं तो महज तेरी खुशबू से बहक जाया करती थी। और उस वक्त, उस पल, उस लम्हा तुम थे, मैं थी। उस वक्त, उस लम्हा तुम थे और मैं थी, हमारे दरमियाँ और कोई नहीं था, क्योंकि तुम थे मेरे पास ऐसे जैसे और कोई नहीं था। रिमेंबर उन दिनों सर्दियों की रातों में सब घर वालों को सुला मैं छत पर आ जाया करती थी। और कभी तुझे तो कभी उस चांद को बस तकती चली जाती थी। तुम और चांद बहुत कंसंट्रेशन से सुनते थे मुझे जब मैं अपनी नॉवल में हर्फ दर हर्फ पढ़ती चली जाती थी। और तुम्हारा टेम्परेचर हमेशा मेरे बॉडी टेम्परेचर से ज़्यादा रहता था। शरारती सी मैं तुम्हें अपने दोनों हाथों में कसकर पकड़ बैठ जाया करती थी। और धीरे धीरे बिखरती सी उस चांदनी रात में जब मेरे लबों को तुम्हारा स्पर्श होता था, मेरी सांसों में मानो तेरी गर्माहट की मिश्री सी घुल जाया करती थी। और इसके आगे की कहानी, मैं अक्सर तेरे नशे में चूर हो भूल जाया करती थी। और उस तरह तो मेरे वजूद में और कोई समाया ही नहीं था, क्योंकि तुम थे मेरे पास ऐसे जैसे कोई नहीं था। और अगले पैराग्राफ में एक सरप्राइज़ है आपके लिए कि जानती हूँ मैं कि आजकल दूरियाँ ज़रा बढ़ने लगी हैं और मुझे स्टारबक्स और जूस कॉर्नर पर किसी और के साथ देख तुम्हारी थोड़ी सी तो जलने लगी है। पर यार, तुम तो वाकिफ ही नहीं मेरी मोहब्बत की हद से। ये कॉफ़ी, बियर और नींबू पानी सब टाइम पास है यार, क्योंकि माई डियर कप ऑफ टी, मेरी ये ज़िंदगी तुझसे ही तो चलने लगी है। तो जाने बहार गुले गुलजार, अब ऐसे नाराज ना हो यार, क्योंकि जितना तुझ में है उतना नशा तो सिगरेट और शराबों में नहीं है, इसीलिए तू है मेरे पास ऐसे जैसे और कोई नहीं है। जहां औरों की कलम सरकारी कागजात लिखती जा रही है, वही तेरी कलम हर वक्त हर दफा कुछ कहती जा रही है। दिल में हो रहे हर उतार चढ़ाव के साथ साथ
तेरी कलम की स्याही भी उन कागज़ के पन्नों पर बहती जा रही है। तेरी शायरी अच्छी तो है पर उसमें इश्क और बेवफाई का आगाज़ 100 दफ़ा है। लगता है इन दो ख्यालों को छोड़ के दुनिया के सारे जज्बात तेरे कलम से कुछ खफा है। शायद ये शायरी तेरे इश्क के बदले उस बेरहम रूह का मिला हुआ इकलौता तोहफा है। तभी तो तेरे हर शायरी में तू सच्चा आशिक है पर तेरी सनम बेवफा है। इस प्यार के जहर को तू बेशक अपने होठों से लगा ले पर साथ में दूसरे जज्बातों का अमृत भी तू पी ले। तेरी कलम में प्यार और बेवफाई की खत्म होने वाली स्याही है, इसे जज्बातों के समुंदर से बेइंतहा रहने वाली स्याही तू बना ले। जिंदगी में कुछ घड़ियां रंजिशों से भरी होगी तो कुछ खुशियों से सजी होगी। एक घर में मातम है तो दूसरे में जश्न की धूम मची होगी। अपनी कलम को इन जज्बातों से पहचान कर दे मेरे गालिब, ध्यान से सुन तेरी कलम भी कुछ ऐसा ही कह रही होगी। तू थोड़ी पागल है फिर भी मेरी यार है, मेरा पहला ना सही पर आखिरी प्यार है। प्यार में मुझे कोई एतबार नहीं, दोस्ती से हमारी मुझे कोई तकरार नहीं, पर कुछ बातें ऐसी है जो अनकही सी है, पास होके भी तू कभी कभी अजनबी सी है। ये सच है मैं तेरे प्यार में पागल हूँ, पर यह भी सच है मैं बिजलियाँ बरसाता बादल हूँ। कुछ बन सकता हूँ, बिखर सकता हूँ, चोट दे सकता हूँ मुझे पता नहीं, पर मेरे कारण तू चोटिल हो इससे बड़ी कोई खता नहीं। आज यहाँ हूँ कल वहाँ हूँ, घूमता सारा जहाँ हूँ, हर पल ये दिल मुझसे पूछे उस पागल से दूर ये मैं कहाँ हूँ। इनकार नहीं करूँगा हमारे दिल में एक डोर बंदी है, पर मेरे जहन में भी डर और खौफ की एक आंधी है। माना कि हमें मिले हुए चंद घड़ियाँ हुई है पर इनमें ही मैंने खुशियों की कई सदियाँ जी ली है। तू मेरी हिम्मत है, ताकत है, मेरे जीने का हौसला है, रात को पंछी की तरह वापस आ जाऊँ वो चिड़ियों का घोंसला है। हमारी कहानी थोड़ी रूहानी है, दीवानी है, मैं सूरज तू मेरी रोशनी है, पर ये ना भूलो कि सूरज को भी ग्रहण लगता है और वो अंधेरा भी रोशनी को निगल जाता है। कॉफ़ी तू काफ़ी है मेरे लिए, कॉफ़ी तू काफ़ी है मेरे लिए, तेरे संग कितना हम जी लिए। चाहे हो प्रेजेंटेशन या प्रमोशन या बॉयफ्रेंड के घर वालों की टेंशन, तेरी गर्माहट को लेकर हाथों में, तेरी गर्माहट को लेकर हाथों में भर के खुशबू तेरी सांसों में, जो दिमाग मेरा घोड़े सा दौड़े, प्रॉब्लम्स गायब जैसे मारे हथौड़े। सोचती हूँ अगर तू लड़का होती, न जाने कितनी लड़कियों में मैं शुमार होती, जो तेरी एक नज़दीकी एक खुशबू को तरस जाती, क्या पता तू हाथ आती या ना आती। शुक्र है तू लड़का नहीं है, कॉफ़ी है, जब चाहूँ मेरे साथ होती है। बॉयफ्रेंड रहे लाइफ में या ना रहे, तुझसे कभी ना हूँ जुदा ये दिल कहे। थैंक यू। एक नज़म है, इसका टाइटल है मोहब्बत ही तो थी, मोहब्बत ही तो थी, कयामत तो नहीं थी। वो एक सफ़र ही तो था, वो एक सफ़र ही तो था, मंजिल तो नहीं थी, मंजर महशर ही तो था। महशर समझते होंगे आप लोग, डूमस्टे। मंजर महशर ही तो था, कोई महफिल तो नहीं थी। किस बात की शिकायत रखते, किस बात की शिकायत रखते हम अपने रब के सामने, किस बात की शिकायत रखते हम अपने रब के सामने, फ़कत वफा ही तो थी, कोई इबादत तो नहीं थी। अंधेरा ही तो था, रात तो नहीं थी, आंसू ही तो थे, बरसात तो नहीं थी। अंधेरा ही तो था, रात तो नहीं थी, आंसू ही तो थे, बरसात तो नहीं थी। किस बात से हौसला रखते, किस बात से हौसला रखते, किस किस से फासला रखते, किस बात से हौसला रखते, किस किस से फासला रखते। सबसे पहचान ही तो थी, मुलाकात तो नहीं थी। महबूब ही तो था, महबूब ही तो था, वो खुदा तो नहीं था।
महबूब ही तो था, वो खुदा तो नहीं था, दुनिया ही तो थी, ये जन्नत तो नहीं थी। एक बीच में एक शेर पढ़ना चाहूँगा, वो इस लाइन को कॉम्प्लीमेंट कर देगी, आप समझ जाएंगे मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। कि माना के मोहब्बत मर नहीं सकती, माना के मोहब्बत मर नहीं सकती, पर ये किसने कह दिया दोबारा हो नहीं सकती। बहुत बहुत शुक्रिया। महबूब ही तो था, वो खुदा तो नहीं था, दुनिया ही तो थी, ये जन्नत तो नहीं थी, कब तलक उम्मीद रखते हम उसके लौट आने की, फ़कत इंसान ही तो था, कोई हूर तो नहीं थी। मोहब्बत ही तो थी, कयामत तो नहीं थी। इसके बाद एक छोटा शेर पढ़ना चाहूँगा मैं। करीब इतने हो, करीब इतने हो कि महसूस कर सकूँ, करीब इतने हो कि महसूस कर सकूँ, दूर इतने कि बस छू नहीं सकता। काश लौट आए वो मेरे, काश के लौट आए वो मेरे ख्वाब के धुंधले निशां, काश लौट आए वो मेरे ख्वाब के धुंधले निशां, जब तेरी जुल्फ हों और मेरी उंगलियां। ये एक गज़ल है जो मैं अब सुनाने जा रहा हूँ। ये नज़रों से अदा किए, ये नज़रों से अदा किए जो हमने तुझे सलाम है, ये नज़रों से अदा किए जो हमने तुझे सलाम है, मेरे इश्क के अनकहे ये ज़ेबो पयाम है। तेरे नैनों में बसा, तेरे नैनों में बसा ये नशा है इस कदर, तेरे नैनों में बसा ये नशा है इस कदर, फीके अब तो फीके लगते मैखाने के सारे जाम हैं। तेरी एक नज़र खींच लेती है, तेरी एक नज़र खींच लेती है रूह को जिस्म से, तेरी एक नज़र खींच लेती है रूह को जिस्म से, इन आँखों को समझा दीजिए ये बहुत बेलगाम है। देर न कीजिए अब, देर न कीजिए, नज़र बंद हो जाइए हमारे खाना दिल में। देर न कीजिए अब, नज़र बंद हो जाइए हमारे खाना दिल में, आप दस्तक तो दीजिए, यहाँ मेहमान नवाजी के सारे इंतज़ाम हैं। मेरे ख्यालों में तो तुम आते ही थे हमेशा, मेरे ख्यालों में तो आते ही थे तुम हमेशा, मेरे ख्वाबों में भी अब तेरे ही क़याम हैं, मेरे ख्वाबों में अब तेरे ही क़याम हैं। पलकें कब तक रखोगे, पलकें कब तक रखोगे सजदों में ऐ गुलिस्ताने चमन, पलकें कब तक रखोगे सजदों में ऐ गुलिस्ताने चमन, लिखे खत में वो मज़ा नहीं जो है आँखों के पैगाम में। ताउम्र रहेंगे हम तेरे दीदे इंतज़ार में, यानी तमाम उम्र रहेंगे हम तेरे दीदे इंतज़ार में, तलबगार तो जन्नत में भी रहेंगे भले यहाँ नाकाम है, भले यहाँ नाकाम है। और जाते आते बस इतना ही कहना चाहूँगा कि इस दिल पे आज भी उसका ही पहरा है, इस दिल पे आज भी उसका ही पहरा है, और लोग समझे थे कि ज़ख्म गहरा है। नवंबर की ठंड सी तुम्हारी यादें, नवंबर की ठंड सी तुम्हारी यादें, मीठी सौंधी गुलाबी सी, कभी गुदगुदाती सी कभी आगोश में भर लेती, नवंबर की ठंड सी तुम्हारी यादें। एक सुकून है इसमें, ना आग है ना ही कपकपी, एक ऊब है, एक सुकून है, एक सुकून सी है तुम्हारी यादें, नवंबर की ठंड सी तुम्हारी यादें। कुछ अलसाई सी, कुछ मदहोश सी, कच्ची धूप की गर्मी सी, मीठी सौंधी गुलाबी सी तुम्हारी यादें, नवंबर की ठंड सी तुम्हारी यादें। दुनिया के इस मेले में भी तन्हाई अब रहती है, वक्त की सारी कड़वी बातें चुपचाप ही अब वो सहती है, बिन छाते के चलती है वो जब भी गम की बारिश हो, बिन छाते के चलती है वो जब भी गम की बारिश हो, और किसी से अब ना कहती है वो जो भी उसकी ख्वाहिश हो, और जो उसका था उससे बिछड़ा, कि जो उसका था उससे बिछड़ा, वक्त ने उसको तोड़ दिया, परियों जैसी हंसी थी उसकी अब खामोशी को ओढ़ लिया। अक्सर कहती है वो मुझसे जाने ऐसा क्यों होता है, अक्सर कहती है वो मुझसे जाने ऐसा क्यों होता है, सब हंसते हैं इस दुनिया में जब भी मेरा दिल रोता है,
और ये भी अक्सर कहती है वो, मुझको समझ नहीं आता, कहने को तो सब अपने हैं पर कोई अपना नज़र नहीं आता। और ये लास्ट चार लाइन से, इसमें मैं उनके लिए दुआ कर रहा हूँ रब से कि मेरी तुझसे दुआ है या रब, कि मेरी तुझसे दुआ है या रब, हर गम से बचाकर तू उसको, दुनिया में हर खुशियाँ देकर, दुनिया में सब खुशियाँ देकर, और फिर जन्नत अता कर तू उसको। शुक्रिया। बात बरसों पुरानी है पर मुझे तुम्हें सुनानी है, ये मेरी कहानी है शायद तुम्हारी भी। पहली बार देखा था उसे उसी की बालकनी में, गीले बाल सफ़ेद कुर्ता सलवार लाल, गुलाब को पानी देता हुआ मेरा गुलाब थी वो। यूं तो हमारे बीच दो घरों का फासला था पर लगता था हर पल मेरे सामने थी वो। उसके घर का दर अक्सर खटखटाया मैंने, कभी चीनी चाय पत्ती नमक मांगने, फिर सोचा अगली बार सीधा दिल की बात। हिम्मत मैंने जुटाई, उठक बैठक लगाई, भला हो उन दोस्तों का जिन्होंने रिहर्सल करवाई। रविवार का था वो दिन, पूरी तैयारी के साथ पहुंचा उसके घर के सामने, खट खट खट। उसके दर के खुलने के इंतज़ार में थोड़ा शर्माता मुस्कुराता मेरा दिल, सोच रहा था क्या आज मिलेगी मंजिल। खट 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 मैंने फिर द्वार खटखटाया, फिर से उछलते दिल को समझाया। तभी एक ख्याल मेरे दिल में आया, कभी भी एक दस्तक से ज़्यादा दूरी ना थी उसके और मेरे बीच में। लगता था वो दर पर ही मेरी दस्तक का इंतज़ार करती थी। लेकिन इस बार अंदर ना कोई हलचल ना कोई आवाज़, दरवाजे पे ताला नहीं था देखा मैंने, एक अजीब सा डर आया मेरे मन में। खट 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 इस बार मेरे दिल की घबराहट उंगलियों तक आ गई, उसके दर पे दस्तक मेरा हाल बयां कर गई। दरवाज़ा क्यों बंद है, क्या सब ठीक है, कहीं कुछ हो तो नहीं गया उसे, सवेरे तो दिखी थी बालकनी में, बिल्कुल ठीक थी वो, एकदम से कुछ कैसे हो सकता है। इन्हीं सवालों से जूझ रहा था मैं कि अचानक दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई, वही खड़ी थी मेरे सामने, शुक्र है खुदा का, मेरी सांस में फिर सांस आई। पर क्या कुछ अलग था, पर क्या कुछ अलग था आज, उसके बाल बिखरे क्यों थे, आंखें न खुली न बंद, उसके होठ क्या हमेशा इतने लाल थे, और गर्दन पे ये लाल निशान। मुझे ऐसा तकता देख के उसने अपना उतरता आंचल संभाला, उसकी नज़र चुराती नज़रों ने अनजाने में सब कुछ कह डाला। कुछ चाहिए, जैसे उसके लफ्ज़ों ने मेरे अरमान छील दिए। मेरे सीने में खौफ से सुकून से नफरत तक का सफ़र तय करता मेरा दिल समझ नहीं पाया कि रोए मर जाए या मार दे। कुछ चाहिए उसने फिर पूछा, कुछ ना कह पाया मैं, बस पलट गया, कहीं मेरी भीगी आंखें ना कर दे हाल बयां। वो दिन बीता जैसे पूरा साल, उसे कोसा खुदा को भी ना छोड़ा, वो थी मेरा पहला प्यार। क्या गलती थी मेरी जो ये दिन नसीब हुआ, लगता था जैसे उसकी गर्दन के निशान ने मेरे एहसासों को नोच लिया। खट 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 अब दरवाजे पर मेरे दस्तक थी, हाँ सही सोचा तुमने, सामने वही खड़ी थी। कुछ चाहिए इस बार कहने की बारी मेरी थी, हाँ तुमसे कहना चाहती हूँ मैं, बहुत इंतज़ार किया तुम्हारा, हर बार लगता था कि अब कह दोगे तुम दिल का हाल सारा, चार महीने तक जब तुमने कुछ ना कहा मुझे लगा मेरा ही भ्रम था, शायद तुम यूं ही बालकनी में दिखते थे, यूं ही किसी पड़ोसी की तरह घर आ जाते थे। मेरी क्या गलती कि तुमने इतना इंतज़ार करवाया, उसका सवाल मेरे अंदर गूंजा, मैं पलक झपका ना पाया। द टाइटल ऑफ दिस पोम वॉज एक एहसास की मौत। कितना अलग होता है यादों की गलियों में खोना,
जो कभी ख़त्म नहीं होती, यादों की गली जो कभी ख़त्म नहीं होती, जिसके हर मोड़ पर लम्हों का शहर शुरू होता है। जो शहर कितना अजीब होता है, कितने अजीब होते हैं वहाँ के बासिंदे, कुछ अजीब से अकड़ू होते हैं, कुछ शांत संजीदे से, कुछ बहुत रोतले होते हैं, मानो कुछ और नहीं आता उनको सिवाय हर बात पे आंसू बहाने के, तो कोई लम्हा हर छोटी सी बात पे ठहराकर हंसता होता है। कीमती हर कोई होता है, गौर फरमाइएगा, कीमती हर कोई होता है, मगर कीमत अदा करो तो भी कोई बिकने को तैयार नहीं होता है। ये यादों का शहर कितना अजीब होता है, ये लम्हों का शहर कितना अजीब होता है, जहाँ का हर आईना चटका होता है, जहाँ बातें कभी ख़त्म नहीं होती, हर तंबू में छिपा एक किस्सा होता है। ज़रूरी तो नहीं कि हर किस्सा आपका अपना हो, मगर हर अफसाना आपका अपना होता है। ज़रूरी तो नहीं कि हर किस्सा आपसे जुड़ा हो, मगर हर अफसाना आपका अपना होता है। कुछ मुश्किलों के चौराहे होते हैं जो ज़िंदगी को नए रास्ते दे देते हैं, मगर दिक्कत यह है कि वहाँ कोई हवलदार नहीं होता। कुछ सवालों के धागे होते हैं जो इतने उलझे होते हैं कि उन्हें सुलझाना आज भी मुश्किल होता है। उसी शहर में एक और घर होता है जो बड़े मकानों के बीच छुपा होता है, जहाँ रहते हैं कुछ उदास से लम्हे, जिनका दुख भी अलग ही होता है। बड़े टूटे चुप से रहते हैं बेचारे, कोई देख न ले गलती से भी, इस डर से हर लम्हा डरा होता है। लम्हों का शहर भी कितना अजीब होता है। नदियाँ जो नहीं होती शहर में, इसलिए शायद हर लम्हा ही बहता होता है। और मिल जाते हैं कुछ लम्हे अक्सर, जिनको किसी खास का ठिकाना पता होता है। और बड़े कमजर्फ होते हैं कुछ लम्हे, उनको हमें बस रुलाना होता है। ये लम्हों का शहर भी कितना अजीब होता है, मगर जो भी हो बहुत बेहतरीन होता है। ये लम्हों का शहर कितना अजीब होता है। मेरे साथ में अंत करूँगा, लेकिन जाते जाते एक शेर कहूँगा, एक शेर नज़र करूँगा कि क्या कहा तुमने कविता सुनी, मगर कवि ने तो अपनी कहानी कही। धूप अच्छी है जब सर्द सुबह की सर्द हवाएं सिहरन सी दे जाती हैं, जब बारिश की ठंडी फुहार फूलों को नम कर जाती है, जब खेतों में गेहूं की कली मिट्टी से बाहर आती है, तब धूप अच्छी है। नीम के नीचे आंगन में मिट्टी पर खाट बिछाई है, एक नरम नरम सा गद्दा है, उस पर चादर सजवाई है, एक ढीला कुर्ता डाला है, मैं खुद में खूब निखरता हूँ, पैरों पर पैर धरे लेटा मैं प्रेमचंद को पढ़ता हूँ। पत्तों के बीच से आती किरणें आँखों में पड़ जाती हैं और हल्की हवा धीरे से मेरे बालों को सहलाती है, तब धूप अच्छी है। उसके बाद ये धूप कभी कभी होप भी लेकर आती है कि जब अंधेरा हो घना घना सन्नाटा खूब पसरता है, जब चाहे ढलती दिखती है, जब रास्ता धुंधला पड़ता है, जब आंखें बंद नहीं होती और ख्वाब नहीं दिख पाते हैं, जब बाहर का खामोश जहाँ अंदर के शोर को भरता है, जब लंबी लंबी रातें ये उन नींदों को खा जाती हैं, तब सूरज की उगती लाली एक अलग उम्मीद जगाती है, तब धूप अच्छी है। लेकिन धूप हर जगह अच्छी नहीं है, और कब अच्छी नहीं है वो यहाँ, कि जब तपती जलती मिट्टी में एक खेत जो प्यास में बैठा है, और उसका पालनहारा भी जल की तलाश में बैठा है, घर का सब नाज, अनाज के लिए वर्ड यूज़ कर लेते हैं हम लोग नाज, के घर का सब नाज भी जाता है, एक आखिरी बोरी बाकी है, इस फसल से बस बेटी ब्याह दूं, इस एक ही आस में बैठा है। जब हल्की सी काली बदरी उस सूरज को ढक जाती है और हल्की हल्की बारिश से मिट्टी शीतल हो जाती है, इसके अलावा धूप अच्छी है। काश भीड़ तेरी भी जाती होती, तब शायद निर्दोषों की हत्याएं ना होती। काश भीड़ तेरी भी जाती होती, तब शायद निर्दोषों की हत्याएं ना होती।
काश तेरा भी कोई धर्म, तेरा भी कोई ईमान होता, झांकने को अपने पास तेरा भी गिरेबान होता, झांकने को अपने पास तेरा भी गिरेबान होता, घेर कर किसी निहत्थे को जो यूं टूट पड़ते हो, घेर कर किसी निहत्थे को जो यूं टूट पड़ते हो, धर्म के ठेकेदारों धर्म के रक्षक बने फिरते हो, धर्म के ठेकेदारों धर्म के रक्षक बने फिरते हो। काश काश भीड़ तेरी भी बहन तेरी माँ होती, तब शायद उस मरने वाले की बीबी ना रोती, तब शायद उस मरने वाले की बीबी ना रोती। तुम कौन होते हो किसी का चरित्र बताने वाले, तुम कौन होते हो किसी का चरित्र बताने वाले, तुम कौन होते हो बेगुनाहों का रक्त बहाने वाले, तुम कौन होते हो किसी का चरित्र बताने वाले, तुम कौन होते हो बेगुनाहों का रक्त बहाने वाले। एक बात बताओ मुझे, एक बात बताओ मुझे कि किसी को मार कर, एक बात बताओ मुझे कि किसी को मार कर नींद कैसे आती है तुम्हें किसी का घर उजाड़ कर, नींद कैसे आती है तुम्हें किसी का घर उजाड़ कर। ये जो इंसानी चोला पहने फिरते हो, ये जो इंसानी चोला पहने फिरते हो, हाँ भीड़ भीड़ में रहने वालों, हाँ भीड़ भीड़ में रहने वालों, तुमसे पूछ रहा हूँ, बताओ बताओ जरा मुझे कितनों का दुख तुम हरते हो, बताओ जरा मुझे कितनों का दुख तुम हरते हो, क्या तुम भगवान से भी ना डरते हो, क्या तुम भगवान से भी ना डरते हो। धन्यवाद। नहीं भूलो नहीं भूलो नहीं भूलो उस माँ को जिसने जन्म तो दिया पर क्या तुमने अभी तक उन्हें कुछ दिया। नहीं भूलो नहीं भूलो उस पिता को जिसने तुम्हें खाना खिलाया था अपने हिस्से का पर तुमने कभी नहीं देखा उसके परिवार का बोझ उसके सर पे। नहीं भूलो नहीं भूलो उस बहन को जो तुम्हें रात में गोदी में सुलाती थी उस खोखनाक रात से बचा कर, पर तुमने कभी उससे पूछा तुझे भी डर लगता है या नहीं। नहीं भूलो नहीं भूलो उस भाई को जिसने तुम्हें जिम्मेदारी लेना तो सिखाया पर तुमने पूछा उनसे कि तुम्हें जिम्मेदारी देने के लिए उन्हें कितनी जिम्मेदारी लेनी पड़ी। नहीं भूलो नहीं भूलो उस दादाजी को जिसने तुम्हें तो उंगली पकड़ के चलना सिखाया पर क्या तुमने उनकी उंगली पकड़ के उन्हें गिरने से बचाया। नहीं भूलो नहीं भूलो उस दादी माँ को जिन्होंने तुम्हें तो खाना खिलाया पर क्या उन्होंने हमेशा खाना खाया। नहीं भूलो उस दोस्त को जिसने तुम्हें उड़ना सिखाया पर क्या याद है कि तुमने उन्हें कितनी बार गिराया। नहीं भूलो उसको जिसने तुम्हें रोता देख तो चुप करवाया पर क्या उसके बाद वो चुप रही थी। नहीं भूलो उस ऊपर वाले को जिसने तो सिखाया कि विश्वास रखो सब अच्छा होगा पर क्या तुमने इनसे पूछा फिर इतने धर्म क्यों बनाए। नहीं भूलो उसको जिसने तुम्हें यह सुनाया पर क्या तुम्हें यह कविता याद रहेगी। थैंक यू। हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है, हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है, उनसे कब क्या बात करूं दिन भर तैयारी होती है। हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है, उनसे कब क्या बात करूं दिन भर तैयारी होती है, था फूल मुझे कोई पसंद नहीं अब घर में क्यारी होती है, था फूल मुझे कोई पसंद नहीं अब घर में क्यारी होती है, जिनसे रहती थी अनबन उन तक से यारी होती है। हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है, थी सोच नहीं अब तक मेरी अब जिम्मेदारी होती है, थी सोच नहीं अब तक मेरी अब जिम्मेदारी होती है, अब तक थी मोहब्बत एक तरफा, अब तक थी मोहब्बत एक तरफा अब हिस्सेदारी होती है। हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है, सवाल का हक बस उनको है, सवाल का हक बस उनको है, अपनी जवाबदारी होती है। हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है, नारित्व हो, नारित्व मतलब वोमेनहुड, नारित्व हो जिस स्त्री लिंग में, नारित्व हो जिस स्त्री लिंग में, एक वही तो नारी होती है, हर सुबह सुनहरी लगती है और शाम भी प्यारी होती है। देखिए नोचोटो पोइट्री महारो उदयपुर चैनल पर हर शनिवार और रविवार रात 7:30 बजे। नोचोटो
an interest-based network. An app to share your interest and showcase your talent. Like writing and poetry, art and craft, photography, music and dance, and more. Download the Nojoto app or log on to www.nojoto.com.